भाई कई बार क्या होता है, जब अपनी गाड़ी पीछे गड्ढे में जाके लगती है ना बाइक, तो एक ऐसी आवाज आती है जो बहुत ही मुश्किल से पकड़ी जाती है। मैं आपको बता रहा हूँ क्या आवाज है और उसका क्या सोल्यूशन है मेरे भाई। बाइक देख सकते हो अपनी, और पीछे जो तार है क्लासिक स्टैंड में सेम ही आती है। तो कई बार क्या होता है, इसमें एक ये नट होता है यहाँ पे, ये नट देख सकते हो। तो अभी मैं इसको हिलाऊंगा तो देख रहे हैं कि लूज होएगा, ये गैप बन रहा है ना। ये नट यहाँ पे होता है 4 नंबर की एलकी का। जब ये गड्ढे में जाएगी तो आवाज करेगी गड़ गड़ की, ठीक, ऐसी आवाज आएगी ये। तो इसको आप टाइट करवा सकते हो, और आपकी प्रॉब्लम क्या पता ये हो और वो सॉर्ट आउट हो जाए, ठीक है। इसके हिलाओगे तो ये ऐसे ऊपर नीचे होएगा, गैप हो गया, ठीक है।